नमस्कार। सबसे पहले तो मैं इस स्वैच्छिक दुनिया के लिए बहुत-बहुत आशीर्वाद देती हूँ कि आपने जो ये कार्यक्रम शुरू किया है, वो नए और पुराने सभी साहित्यकारों और कवियों के लिए बहुत ही अच्छा मंच है और इससे अवश्य सबको जुड़ना चाहिए क्योंकि इससे देश-विदेश और आपका तो बहुत सारा काम चलता है। समाचार पत्र का भी काम चलता है और आज मैं इस मंच पर आकर के अपने आप को बहुत धन्य समझती हूँ और आपका बहुत-बहुत आभार राजीव भाई कि आपने मुझे आमंत्रित किया। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे समाज में किस तरह की गतिविधियाँ चल रही हैं, जी। तो ये बात सच है कि मेरी कलम हर विषय पे चलती है, क्योंकि मैं अपने आप को रोक नहीं पाती हूँ और जहाँ भी जैसी भी मेरी संवेदनाएँ उभरती हैं, मैं उनको अपनी कलम के द्वारा अवश्य चित्रित करती हूँ और कविता के रूप में उसको ढालती हूँ। चाहे दोहे हों, कविता हो, गीत हो, गज़ल हो, मैं उनके माध्यम से अपने समाज का दर्द और समाज के आस-पास जो भी क्रियाकलाप होती है, मैं उनको अपनी कलम के द्वारा उद्धृत करती हूँ। और कई सारी पुस्तकें भी आपकी अभी तक आ चुकी हैं, जहाँ तक मैं जानता हूँ। हाँ जी, मेरे एकल काव्य संग्रह 7 एकल काव्य संग्रह आ चुके हैं और साझा संग्रह तो अनगिनत है, जिनको मैं अपने उसमें कभी नहीं जोड़ती हूँ। लेकिन मेरा स्वयं का जो रचित हुआ है, वो 7 काव्य संग्रह मेरे आ चुके हैं। बहुत सुंदर। जी। अपना काव्य पाठ शुरू कर दीजिए। जी। जी, बिल्कुल आप सबसे पहले तो मैं अपनी जो हमारे समाज में इस समय क्या है कि जंगल और पेड़ काटे जा रहे हैं, जी। तो मैं उस पीड़ा को अपने दोहों के माध्यम से आप सभी के समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ, इसके बाद आगे बढ़ती हूँ। जीव जंतु सब रो रहे, जीव जंतु सब रो रहे, देख मनुज के काज। जीव जंतु सब रो रहे, देख मनुज के काज। प्रकृति इशारा कर रही, क्यों नहीं आता बाज हो रामा, क्यों नहीं आता बाज। नींद उजड़ता देख के, नींद उजड़ता देख के, पक्षी करे विलाप। नींद उजड़ता देख के, पक्षी करे विलाप। आग लगा कर जान ले, तुझे मिलेगा शाप, तुझे मिलेगा शाप। जीवन दांवों पर लगा, जीवन दांवों पर लगा, तो पक्षी हुए निराश। जीवन दांवों पर लगा, पक्षी हुए निराश। जंगल काट बना रहे, मानव के आवास हो रामा, मानव के आवास। तो हमारा कहने का मतलब ये है कि हम सभी को प्रकृति का संरक्षण अवश्य करना चाहिए क्योंकि प्रकृति से ही हमारा भी जीवन है। अगर हम प्रकृति का संरक्षण नहीं करेंगे, तो एक दिन ना ये दुनिया बचेगी, ना ये मानव जात बचेगी। इसलिए काम हमेशा ऐसे करना चाहिए जिससे चाहे पशु, पक्षी, जीव, जानवर जो भी हो, उनको कोई दुःख ना पहुँचे। हमेशा ये प्रयत्न करना चाहिए और एक हम आपके सामने मुक्तक पेश करते हैं, सुनिएगा। वक्त के साथ चलना जिन्हें आ गया, वक्त के साथ चलना जिन्हें आ गया, दुश्वारियों से निपटना उन्हें आ गया, दुश्वारियों से निपटना उन्हें आ गया। जिसने समझा है सच जिंदगी का यहाँ, जिसने समझा है सच जिंदगी क्या का यहाँ, लबों पे मुस्कुराना उन्हें आ गया, लबों पे मुस्कुराना उन्हें आ गया, लबों पे मुस्कुराना उन्हें आ गया। और एक जो है मैं आप सभी के समक्ष गीत प्रस्तुत कर रही हूँ क्योंकि क्या है कि हमारा जो जीवन है वो संघर्षों से परिपूर्ण होता है और किसी भी का ऐसा जीवन नहीं है जो संघर्षरत ना रहा हो। तो मैंने एक प्रेरणादायक गीत लिखा है, उसी को प्रस्तुत कर रही हूँ। जीवन के दुर्गम पथ पर, जीवन के दुर्गम पथ पर कदम बढ़ाना ही होगा,
जीवन के दुर्गम पथ पर कदम बढ़ाना ही होगा। और यदि सूरज ना निकले तो दीप जलाना ही होगा। बहुत सुंदर। जीवन के दुर्गम पथ पर कदम बढ़ाना ही होगा। और यदि सूरज ना निकले तो दीप जलाना ही होगा। मंजिल कितनी हो दूर मगर अपने आप को मत रोको। मंजिल कितनी हो दूर मगर अपने आप को मत रोको। और बाधाओं से डर कर तुम लक्ष्य कभी भी मत छोड़ो। धीरे धीरे चलकर ही धीरे धीरे चलकर ही मंजिल को पाना होगा। धीरे धीरे चलकर ही मंजिल को पाना होगा। और यदि सूरज ना निकले तो दीप जलाना ही होगा। बहुत सुंदर। जीवन के दुर्गम पथ पर कदम बढ़ाना ही होगा। यदि सूरज ना निकले तो दीप जलाना ही होगा। पत्थर से टकराकर पत्थर से अग्नि निकलती है। पत्थर से टकराकर ही पत्थर से अग्नि निकलती है। और तोड़कर तट नदियां भी सागर से जाकर मिलती है। कलियों के खिलने को कलियों के खिलने को बाग लगाना ही होगा। कलियों के खिलने को बाग लगाना ही होगा। और यदि सूरज ना निकले तो दीप जलाना ही होगा। जीवन के दुर्गम पथ पर कदम बढ़ाना ही होगा। यदि सूरज ना निकले तो दीप जलाना ही होगा। तूफानों से डर कर अपनी नाव ना रोक वहाँ। तूफानों से डर कर अपनी नाव ना रोक यहाँ। पतवार उठा ले हाथों में और खेवो नैया खुद वहाँ। केवट बनकर लहरों में केवट बनकर लहरों में नाव चलाना ही होगा। केवट बनकर लहरों में नाव चलाना ही होगा। और यदि सूरज ना निकले तो दीप जलाना ही होगा। जीवन के दुर्गम पथ पर कदम बढ़ाना ही होगा। यदि सूरज ना निकले तो दीप जलाना ही होगा। और एक छोटी सी गजल प्रस्तुत कर रही हूँ, सुनिएगा। बात ही बात में मन उलझता रहा। बात ही बात में मन उलझता रहा। प्यार यूं ही दिल में पनपता रहा। बात ही बात में मन उलझता रहा। प्यार यूं ही दिल में पनपता रहा। रश्म उल्फत कभी वो निभा ना सके। रश्म उल्फत कभी वो निभा ना सके। दिल उनके लिए बस मचलता रहा सके। बस खलस बन के दिल को खलता रहा। मर्म खामोशियों का समझ ना सके। बस खलस बन के दिल को खलता रहा। बात ही बात में मन उलझता रहा। मर्म खामोशियों का समझ ना सके। मर्म खामोशियों का समझ ना सके। बस खलस बन के दिल को खलता रहा। बात ही बात में
मन उलझता रहा, इल्तिजा है यही, इल्तिजा बस यही, मुस्कुराओ कभी, इल्तिजा बस यही, मुस्कुराओ कभी, इल्तिजा बस यही, मुस्कुराओ कभी, बस इसी आस में प्यार पलता रहा, इल्तिजा बस यही, मुस्कुराओ कभी, बस इसी आस में प्यार पलता रहा, बात में मन उलझता रहा, बेखबर वो हुए कुछ पता ही नहीं, बेखबर वो हुए कुछ पता ही नहीं, बेखबर वो हुए कुछ पता ही नहीं, प्यार का सिलसिला यूं ही बढ़ता रहा, प्यार का सिलसिला यूं ही चलता रहा, बात में मन उलझता रहा, उनकी तस्वीर से बात करते रहे, उनकी तस्वीर से बात करते रहे, उनकी तस्वीर से बात करते रहे, खाई से छोड़कर कीर्ति अश्क बहता रहा, बात में मन उलझता रहा, प्यार यूं ही दिल में पनपता